होम और काफ़ी चीज़ें आ चुकी है अपने पास। टर्बाइन 46 के पास बहुत सारा माल आ चुके हैं। तो दिस इज द बीक, ये 9 स्टेयर्स दो नाइस कार्बन फाइबर के विंगलेट्स आ चुके हैं। टैंक के लिए पैड आ चुका है सबका। और ये वाली है मेटल उजली वाइजर जो आप देख सकते हैं। ये है फ्रेम स्लाइड, बहुत अच्छे। ये है मिरर स्कूटी की मिरर कैसे? ये मिरर तो स्कूटी के नहीं, KTM के हैं। यस, KTM मिरर्स हैं। बैंड प्लग-इन हाइब्रिड कैटलिटिक करने के लिए सिंबल का हैजर्ड प्रेशर भी है। तो आइए आपको दिखा देंगे। ये क्या है? ये कौन है? यार मैं इनका एग्जॉस्ट है, इससे परेशान होंगे। काम अभी ये रहा और टाइम और इनके स्टिकर्स डाल देते हैं। और मैंने गया वहाँ पे तो फिर मैं बैंड पा FZ का वाइस बैंड बाइक आ गया। FZ का V3 का ये तो अगर V3 और V4 दोनों OT सेंसर है। FZS V3 का ओरिजिनल बैंड पाइप देख लो, HT का है।